सो हेलो एवरीवन, आई होप आप सब बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। नहीं तो जैसा कि आप जानते हैं आज काफ़ी तेज बारिश हो रही है और हम कहीं जा भी नहीं सकते क्योंकि बारिश काफ़ी हो चुकी है और चारों तरफ पानी पानी हो चुका है। तो हम करने वाले हैं आज एक फ़नी मोमेंट के साथ। अरे वाह, आज तो बारिश हो रही है। वाह क्या गुंडा है। 2000 years later. वीडियो नहीं चालू हो मत दे। आप देख सकते हैं नंदा हाय गाइस, यहाँ पे हम हैं। यहाँ पे मेरे ब्लॉग में मास्टर हैं। कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Run. ये सो फ्रेंड्स, अभी भी हल्की हल्की बारिश हो रही है लेकिन कोई ना, हम यहाँ पर इंजॉय करने आए हैं। और कहाँ गए बे? हाँ, ये सब भी है। तो गाइस, अभी भी काफ़ी तेज बारिश हो रही है और ठंडी भी चल रही है, मतलब ठंडी हवा भी चल रही है। नहीं नहीं, कुछ नहीं कुछ नहीं। ये यार 2000 years later. एवरीवन, मेरे फ़ोन में पानी चला गया, मतलब मेरा फ़ोन का स्पीकर भी बेकार हो चुका है। खत्म, बाय बाय, टाटा। और पानी आने की वजह से तो इसलिए हम आज का वीडियो यहीं बंद करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।